Assalamualaikum guys. Mau apa tuh Musa Ahmar? Dia premium. मुझे स्कूल से छुट्टी थी और मैंने तो बालू में खाया। छत में लेके जा रहा है। मेरे साथ जा रहा है। आपका सब Assalamualaikum guys. Mau apa tuh Musa Ahmar? Dia premium. मुझे स्कूल से छुट्टी थी और मैंने तो बालू में खाया। छत में लेके जा रहा है। मेरे साथ जा रहा है।